चैनल जो है आपके भरोसे पर खरा उतरने में नंबर वन सच की राह पर चलने में, आपके लिए लड़ने में नंबर वन आपकी आवाज बनने में। जिसके पास है एंकर की टीम नंबर वन, जो है राजनीति के खेल से लेकर खेल की कवरेज में नंबर वन। आज तक को पछाड़ अब है देश का नंबर वन न्यूज चैनल। तो देखते रहिए न्यूज़ 18 इंडिया।